हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त होम रेमेडी लेकर आई हूँ। ये होम रेमेडी कफ, कोल्ड और फीवर के लिए है। इसके लिए एक पैन में 2 गिलास पानी लेंगे। यह बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। इसे पीते ही आपको तुरंत ही आराम मिल जाएगा। यहाँ पर हम पूरे एक दिन के लिए काढ़ा बनाकर रेडी कर रहे हैं। पहले 2 तेज पत्ते डालेंगे। ये काढ़ा बहुत ही फायदेमंद है, इंस्टेंट रिलीफ के लिए बहुत ही बढ़िया है। मैंने 2 इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट करके ली है। ग्रेट करने से अदरक का जूस पूरी तरीके से पानी में आ जाएगा। साथ ही 4 से 5 लौंग ऐड कर दें। लौंग भी बहुत अच्छी होती है, हमारे सीने में जो बलगम जमा होती है उसको निकालने में बहुत ही हेल्पफुल है। साथ ही इसमें ऐड करेंगे 2 से 3 इंच दालचीनी का टुकड़ा। यह कोल्ड, कफ और फीवर के लिए बहुत ही फायदेमंद है। साथ ही ऐड करेंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर। यह कोल्ड, कफ और फीवर और बलगम को निकालने में बहुत ही हेल्पफुल है। 1 चम्मच के करीब ऐड करेंगे अजवाइन। अजवाइन बहुत अच्छा होता है कफ, कोल्ड और चेस्ट कंजक्शन के लिए। सर्दियों के मौसम में सर्दी, खांसी, जुखाम, बुखार घर घर लगा हुआ है। साथ ही ऐड करेंगे 8 से 10 कुटी काली मिर्च। ये सर्दी, खांसी, जुखाम, बुखार में बहुत ही हेल्पफुल है। साथ ही ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच काला नमक। पोटेशियम, कैल्शियम से भरपूर होता है। कोल्ड, कफ और फीवर में यह बहुत ही हेल्पफुल है। इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा गुड़। ये कोल्ड से फाइट करने में बहुत ही हेल्पफुल है। ऐड करेंगे 8 से 10 तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्ते के फायदे के क्या कहने। ये कोल्ड, कफ, फीवर को ये जड़ से खत्म कर देता है। यहाँ पर काढ़ा को बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाना है। हमें इतना पकाना है कि पानी 2 गिलास लिया था, 1 गिलास रह जाए। फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आ रही है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा। आपको बलगम जमा हुआ है या बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, बहुत ज़्यादा बुखार या किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो रहा है, तो ये काढ़ा बनाकर पीजिए। यह बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। धीमी आंच पर बस हमें इतना ही पकाना है। जब यह आधा रह जाए गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और छान लेंगे। आपको दिन में 3 बार पीना है। विंटर सीजन में यह बहुत ही हेल्पफुल है। आपको इसे गरम गरम ही पीना है। जितना हमने लिया है इसे 3 पार्ट में डिवाइड करेंगे। सुबह, दोपहर, शाम को गरम गरम पीना है। फ्रेंड्स, आपके खांसी, बुखार, जुखाम चुटकियों में गायब हो जाएगा। आप ये काढ़ा इस्तेमाल कीजिएगा मेरे तरीके से, आपको तुरंत ही फ़ायदा मिलेगा। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कितना फ़ायदा हुआ है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप कीमती समय देने के लिए थैंक यू। यह वीडियो देखने के लिए थैंक यू।